जिससे भी प्यार किया बिछड़ गया। सोचा था कि तुमको अपने आप से कभी दूर नहीं होने दूंगा। बहुत दर्द हो रहा है चार्ली, कुछ समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूं। जो कुछ भी कर सकता था वो सब किया, डॉक्टर, भगवान, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें नहीं बचा पा रहा हूं चार्ली।